हमारी रसोई में कई ऐसे घरेलू नुस्खे छिपे होते हैं जिनसे सर्दी जुकाम जैसी छोटी मोटी बीमारियां फुर्र हो जाती हैं। प्रणाम, मैं सपना वैद सोच इंडिया के आरोग्यालय भाग में आप सभी का स्वागत करती हूँ। इस बदलते मौसम में हम सभी सर्दी जुकाम से परेशान तो रहते ही हैं, पर इस बार कोरोना वायरस ने हमारे डर को कई गुना बढ़ा दिया है। सर्दी जुकाम बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंड के कारण हो सकती है, लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं। हमारी रसोई में कई ऐसे घरेलू नुस्खे छिपे होते हैं जिनसे सर्दी जुकाम जैसी छोटी मोटी बीमारियां फुर्र हो जाती हैं। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ऐसे ही घरेलू नुस्खे जो आपको जुकाम से तो छुटकारा देंगे ही, साथ ही साथ सेहत के लिए भी फायदेमंद होंगे। पहला है हमारा नींबू, शहद और इलायची का मिश्रण। आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची और कुछ नींबू के रस की बूंदें डालिए। इस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करें, आपको खांसी जुकाम से काफी राहत मिलेगी। दूसरा है हमारा आंवला। आंवला में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो खून के संचार को बेहतर करता है, और इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं जो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता में इजाफा करता है। फिर है अदरक और नमक। अदरक को छोटे टुकड़ों में काटें और उनमें नमक मिलाएं। इसे खा लें, इसके रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु मर जाएंगे। चौथा है गेहूं की भूसी। अमूमन गेहूं की भूसी सबके घर में उपलब्ध होती ही है। जुकाम और खांसी के उपचार के लिए आप गेहूं की भूसी का उपयोग कर सकते हैं। 10 ग्राम गेहूं की भूसी, 5 लौंग और थोड़ा नमक पानी में मिलाकर इसे उबाल लें और इसका काढ़ा बनाएं। इसका 1 कप काढ़ा पीने से आपको तुरंत राहत मिलेगा। हालांकि जुकाम आमतौर पर हल्का फुल्का ही होता है, जिसके लक्षण 1 हफ्ते या इससे कम समय के लिए रहते ही हैं। गेहूं की भूसी का प्रयोग करने से आपको तकलीफ से निजात मिलेगी। फिर आता है अनार का रस। अनार के जूस में थोड़ा अदरक और पिपली का पाउडर डालने से भी खांसी में बहुत ही आराम मिलता है। सुनने में अटपटा लगता होगा, लेकिन खांसी जुकाम में गाजर का जूस भी बहुत फायदेमंद होता है, लेकिन बर्फ के साथ इसका सेवन बिल्कुल ना करें। फिर है हमारा प्याज। जी हाँ, प्याज के छोटे टुकड़े करके उसमें शहद मिलाकर 1 बोतल में बंद करके रखने और सुबह इसे खाने से भी सर्दी जुकाम में जल्दी राहत मिलती है। एक नुस्खा दालचीनी पाउडर में शहद मिलाकर खाने का भी है। इससे गले में आराम मिलता है और खांसी से राहत मिलती है। किशमिश सर्दी खांसी में बहुत ही लाभदायक मानी जाती है। किशमिश को नमक डालकर तवे पर सेक कर खाने से भी बहुत जल्दी आराम मिलता है। ऐसे ही सरल और आसान नुस्खों के साथ मैं अपनी प्रस्तुति दर्ज कराती रहूंगी और बदलते मौसम के साथ भी आपको ऐसे ही घरेलू नुस्खे लाती रहूंगी आपके लिए। प्रणाम।